तो गाइस वी आर रेडी फॉर तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। तो हम ओली निकलने के लिए रेडी और अपनी लॉन्ग ट्रिप है और बताएंगे नहीं अभी कहाँ जा रहे हैं, बट रास्ते में ज़रूर बताएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अभी रास्ते में। अरे अप्रीला भी है इसके पीछे, आजा आजा। ये देखो भाई, ये आगे जी 900। ओए रैप करियो। अरे कुछ नहीं तो भाई हम ओली रेडी, अपने साथ है अपने अपूर्व भाई और उनके पीछे है पुनीत भाई, उसके पीछे है राहुल और एक भाई अभी रास्ते में बैठा है किसी ढाबे पे, पता नहीं कहाँ बैठा वो अभी देखिए, अभी अप्रीला और जी 900 आएंगे हूँ करती। एक हमारा जगह पीछे वो आ रहा है, देखो और देखो वो नींद में चलता रहा, वाह देखो नशेड़ी पे भवने रे माहौल पूरा बेबी हैं, माहौल पूरा बेबी, माहौल पूरा बेबी। हाईवे पे भी मजा आएगा, पहुंचने के बाद भी मजा आएगा, देखते रहो बस। तो गाइस वी आर रेडी फॉर गोइंग ब्रो, मजा आएगा, देखते रहो। रिएक्शन यही तो दिल्ली से शुरू हो लिया भाई, कोई नहीं, मजा होगा, देखते रहो। तो अभी थोड़ी देर के लिए करते हैं कैमरा बंद, है ना, हाईवे पे चढ़ के मिलेंगे। सो गाइस अब अपना मीटअप हो लिया। ये मियां भाई कैसे हो जी 900 अपनी बाइक अप्रीला एमटी जर्मनो, ये भाई निकल रहे हैं, मजा आ रहा, चीते फीलिंग आ रही पूरी है। चल तो भाई हम निकल लिए, माहौल पूरा वे भी हो रहा है, 12 बज रहे हैं, आराम से चलेंगे, अभी दिल्ली से निकलने लग रहे हैं। सारी बाइक पूरा माहौल पूरा वे भी हो रहा है। और दूसरा कड़े है पाजी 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 पांचवा पांचवा पाजी का सिंह सिंह 4 है, 5वां का है।
चाक से इतने पल जीऊं तो भाई टाइम हो रहे हैं 12:43 और हमने एटलीस्ट बहुत किलोमीटर कवर कर दिए। मेरठ में हैं फिलहाल हम। और ये देखो अपने सारे भाई कुकर खड़े हैं क्योंकि प्यास लगी थी इसलिए हम रुके थे। कैसा लगा हाईवे पे? अरे भाई मजा आ गया। बहन का तू गाड़ी स्लो कर। भाई आपको कैसा लगा? भाई मुझे तो फील नहीं आ रही? ठीक ठीक लगा। फील नहीं आ रही? राइड कर रहा हूँ ना, मजा नहीं आ रहा। भाई मैं जो भाई बंदा ना माने। तेरी जीटी है जीटी। सिस्टम पाड़ दे सिस्टम।
तो भाई टाइम देखो, टाइम हो रहा है 1:35, ओ सॉरी 2:35। ये देखो गाइस, बिना लाइटों का हाईवे, एक भी लाइट नहीं है, पूरा अंधेरा। आपने पीछे है सारे, पर सीरियसली ये देखो, लाइट होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, आप खुद बताओ। बाइक की लाइट का काम चलाना पड़ रहा है। एकदम कार वाले का एक्सीडेंट हो गया, देखते हैं कैसे क्या हुआ। ओ तेरी, ट्रक भी रुक रहे हैं यहाँ तो। स्टैंड कहाँ गया, ये रहा। कैसे क्या हो गया टायर पंचर है, है? पार्ट पंचर हुआ था, तो पंचर था पहले? अचानक पंचर हुआ। अच्छा, भाई को कोई रोक ना रहा, जिनने मुझे हाथ दिया, मैं रुक गया। हाँ। तुम्हारे साथ? अच्छा, तुम्हारे साथ? मेरे सामने नहीं हुआ। आपको भी हाथ दिया हमने, आप हमारे सामने तो गए, ध्यान नहीं दिया होगा ना आपने। ऐसा मैंने ध्यान नहीं दिया। नहीं मैंने देखा था, पर मैंने सोचा आप लिफ्ट मांग रहे हो। लगी तो ना किसी का? भाई को लगी है, स्पेशल में लगी है। अच्छा अच्छा, वो तो सही है, ज्यादा स्पीड में ना थी। गाड़ी स्पीड में नहीं। कोई नहीं, चलो ये कार्ड तो देगा एटलीस्ट। भाई ये तार भाई हवा वाली बात हो जाएगा टायर में। ट्यूबलेस ये ये टायर है, हवा वाली बात जाएगा। हाँ, गली गल थोड़ी भर जाएगी हवा, टाइम लगेगा हवा भरने में। और वो बाइक का टायर को नहीं, दूसरी बात। भाई खंबा पाड़ दिया गाड़ी ने। जय बेटे के दे, आप ऊपर आ जा। स्टार्ट कर लेंगे तो टायर तो नहीं है ना चलने के लिए। लगी तो बहुत तगड़ी गाड़ी है ना हो भाई, ऑन ना हो, ऑन ना हो। इंजन चला गया। ये क्या डीजल है? खंबा पाड़ दिया भाई। डायमंड भी बिगड़ गया। ओए दिए मेरे ते, कैमरा बढ़िया ना तेरा? स्टीयरिंग में बैठो जाके, लोग करो। चलो चलो भाई, चलो आराम से, चलो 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 भाई, सीधी कर दे, सीधी स्टीयरिंग, अब सीधी कर दे, बस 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 बस। निकल गई भैया गाड़ी। तो भाई टाइम देखो, टाइम हो रहा है 1:35, ओ सॉरी 2:35। पेट्रोल भरवाने के लिए रुके हैं, चाय चूहे पी है, थोड़ा ठंड स्टार्ट हो ली, और अभी निकल देंगे फटाफट से। हमारा चीज तो रेडी हो लिया, बाकी भी रेडी होने लग रहे हैं, और निकलते हैं अभी, है ना? चलो भाई चलो, बाइकों में बैठो, चलो।
तो भाई रात होली बिल्कुल। रास्ते देखो, ऐसी रास्तों में 5 क्रेजी बाइक जा रही है करती, और डेस्टिनेशन पता नहीं कितनी। जिस टाइम में हम रुके थे, मैंने सबका रिव्यू लिया था, उस टाइम हमने 76 किलोमीटर कंप्लीट किया था। ज़्यादा टाइम में नहीं, कम टाइम में ही। नाइट होली जाडा भी लगन लग लिया, और हम उसी जोश के साथ चल रहे हैं। जी 900 अप्रैल खींच रहे हैं भाई गति हम भी। बस ऐसे टाइम पे ट्रकों का ध्यान रखो, बाकी सब ठीक रहता है। तो गाइज हम नौपुर पहुंच लिए हैं। नौपुर यहाँ से आके अभी पहुंचे भी नहीं है पूरा, और रास्ते में ये रास्ते थोड़े अजीब हैं पर चल रहे हैं देखो। और जल्दी ही आपको सरप्राइज वो ख़त्म हो जाएगा। सस्पेंस है थोड़ा, देखो हर चीज़ बता दी तो फिर सरप्राइज कह रहा है, सस्पेंस कह रहेगा, है ना। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से चल ही रहे हैं, हमें पहुंच जाएंगे। 3 चीते आगे हैं, एक हमारे पीछे है। तो भाई ठंड होली हल्की हल्की, हम ऊंचाई बजाते जाने लग रहे हैं। और ये देख
इंस्टा बंद कर ले, इंस्टा बंद कर ले। ले हैं? फोटो खींचेगा मेरा? ना, मैं तो अपनी बाइक का ले रहा था। तेरा खींचूं? ये पीछे बैठ जियो। देख, और ले मेरी भी ले देगा एक? जा मेरी भी लिए और एक रील और बनाइयो। क्रेजी भाई, क्रेजी। पूरा वो भी हो रहा अब तो। फोटो ले मैं रिएक्शन मिल रहे भाई, रिएक्शन पूरे पूरे।
व्यू दिखाओ व्यू। जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं ये नहीं पता, मेरा भाई बताएगा। तो गाइस हम लोग सोच के बताऊंगा, क्यों बताऊंगा भाई को नहीं बताऊंगा। तो भाई हम राज की बात है। तो भाई राज की बात है, और वैसे हम निकल लिए हैं, तैयारी पूरी है। तू मैंने कही कहते मैंने कही ऐसा ये पागल हो रखे कुत्तों की तरह बैठे हैं। मान जाओ, बैठ जाओ यार, तुमने हद कर दी। शांति ले ले यार थोड़ी सी। अब कर, अब करना ये अपना भाईरा मैं अपना भाईरा हेलो ओके भाई। तो भाई निकलने के लिए होली हम रेडी, और ये देखो रिएक्शन अभी ताने चालू हो लिए तो अभी निकल रहे हम लैंसडाउन के लिए, और मिलते हैं रास्ते में, है ना। तो गाइस फाइनली हम निकल लिए हैं डाकोट से। पहाड़ यहाँ से स्टार्ट हो लिए हैं। बाकी रिएक्शन देख ही रहे हो तुम लोग। कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से चलते रहेंगे। हैं? हाँ पता है। सो गाइस अब व्यू स्टार्ट हो जाएंगे, बने रहना वीडियो में, मजा होगा। व्यू दिखाओ व्यू। तो भाई अभी मैं माइक निकाल के पीछे करूँगा, तो अभी मेरी आवाज़ नहीं आएगी, अब बाइक की आवाज़ आएगी। एक ही आवाज़ आ सकती है, चाहे मेरी चाहे बाइक की। तो अभी माइक निकाल के पीछे कर रहा हूँ मैं। ओके देखो यहाँ तक केदारनाथ, बद्रीनाथ और पाउरी बेरानी ऐसा ही कुछ नाम है। यहाँ के रास्ते जाते हैं, और अभी 39 किलोमीटर रहता है जहाँ पे हमको पहुँचना है। रिएक्शन पूरे मिल रहे हैं, पर भाई
और आराम आराम से पहुंच जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Look at the view, guys, bro, crazy. है ही ना अपना कोई हो कहीं से घंटा फर्क नहीं पड़ता। ये देखो शीशा ढीला हो गया। ये ऐसे ऐसे टाइम पे ऐसे ऐसे काम हो ना बहुत बुरा लगता है। डेरी डेरी ये देखो उनका फोटोग्राफ चल रहे हैं। ये फैशन हो रहा फैशन। ग्रेवियल राइफल ग्वालियर राइफल भाई, राइफल है ग्वालियर ग्वालियर ग्वालियर। है ही ना कुछ भी नहीं है भाई, फोन ही नहीं हमारे पास तो। इसका है। ना
सीधा दे दूं लाडले जंग हटो ओए ओ हाँ मेरे तो भले चैनल का नाम क्या मैं है ही ना कुछ तो होगा, इंस्टा होगा, मैं इंस्टा भी ना है। क्या बोलना चाहोगे भाई? भाई साहब अब हम देखो पहले गए थे हम इससे पहले लैंडोर, जो हमें कुछ नहीं मिल पाया, तो फाइनली हम लेंसडाउन आए। तो एल मतलब एल फॉर तुम यू नो फुल फॉर्म, जो ऑलरेडी आप लोग जानते हैं, एज ए मैंस एज ए यंग। बाकी क्या बस भाई यो लिएज का खत्म हो लिया। राहुल भाई आप बताओ। तो भाई सीन ये था, हम आए थे ब्लंडर 2 बार चले गए, तो हमसे कोई पटी नहीं, तो हम यहाँ टाइम मान कौन है? मैं खुद कर लूँगा लोडो। और यार कोरा अभी जो छूट गया 60,000 रुपये चले जाए। ढूंढा भी ना जाने को 5 सेकंड के शॉट में 60,000 रुपये की स्थिति हो जाएगी। मैं क्या कहूँ, ढूंढा भी ना जाने को। जी कौन जाओगे? राहुल जा सका हमारा अपना कोई हो कहीं से घंटा फर्क नहीं पड़ता। वो थोड़ी रुपी फूके दिखाओ भाई। भाई देख लो दिखाओ। भाई, आप ब्लॉगर हो भाई आप? नहीं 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 बोलो टाइम में बोलो एक बार। मजे आ रहे थे करने में। भाई आप ब्लॉगर हो? शक्ल दिखाना नहीं रहा। कोशिश की जा रही है तो भाई यही जा रही है भाई, कुछ नहीं है भाई, ये हम लोग आ गए हैं, पता नहीं कहाँ पे आ गए हैं, बस आ गए हैं बस। Crazy bro. पार्किंग कहाँ लगाए? पार्किंग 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 है कहाँ लगाए? ब्रेक ही ना है मतलब पिछले क्यों ना है? ऐसी लगे इसमें तो आगे वाली लगे, दोनों लगाऊं मैं। पर स्क्रिप्ट कहाँ मार रही है बता दो, तो बता। वहां पर तो चल मिट्टी थी ना मारी। तो भाई होटल का ढूंढते आंडे हैं, कहीं मिल नहीं रहा था, तो अभी एक फाइनल किया है, डन कर दिया। अभी वहाँ चल रहे हैं, हम जा रहे हैं। ये आ गई अपने वाली, ये चली जी900।
तो गाइज वी आर रेडी फॉर, तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। तो हम ओली निकलने के लिए रेडी और अपनी लॉन्ग ट्रिप है, और बताएंगे नहीं अभी कहाँ जा रहे हैं, बट रास्ते में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अभी रास्ते में। अरे अप्रीला भी है इसके पीछे, आजा आजा। ये देखो भाई, ये आगे जी 900। ओए रैप करिए, अबे कुछ नहीं। तो भाई हम ओली रेडी, अपने साथ है अपने अपूर्व भाई, और उनके पीछे है पुनीत भाई, उसके पीछे है राहुल, और एक भाई अभी रास्ते में बैठा है किसी ढाबे पे, पता नहीं कहाँ बैठा वो। अभी देखिए, अभी अप्रीला और जी 900 आएंगे हूँ करती। एक हमारा जगह पीछे वो आ रहा है, देखो और देखो वो नींद में चलता रहा, वाह देखो नशेड़ी पे। अपने अरे माहौल और पूरा भाई- बेबी, हैं माहौल पूरा बेबी, माहौल पूरा बेबी। हाईवे पे भी मजा आएगा, पहुंचने के बाद भी मजा आएगा, देखते रहो बस। तो गाइस वी आर रेडी फॉर गोइंग ब्रो, मजा आएगा, देखते रहो। रिएक्शन यही तो दिल्ली से शुरू हो लिया भाई, कोई नहीं, मजा होगा, देखते रहो। तो अभी थोड़ी देर के लिए करते हैं कैमरा बंद, है ना, हाईवे पे चढ़ के मिलेंगे। सो गाइस अब अपना मीटअप हो लिया। ये मियाँ भाई कैसे हो? जी 900 अपनी बाइक अप्रीला एमटी डोमिनो, ये है भाई, निकल रहे हैं, मजा आ रहा, चीते फीलिंग आ रही पूरी है। चल तो भाई हम निकल लिए, माहौल पूरा वे भी हो रहा है, 12 बज रहे हैं, आराम से चलेंगे, अभी दिल्ली से निकलने लग रहे हैं। सारी बाइक पूरा माहौल पूरा वे भी हो रहा है। और दूसरा कड़े है पाजी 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 पाजी, पांचवा पांचवा पाजी का सिंह सिंह, 4 है, 5वां का है।
हासिल हो गया है की शाख से इतने पल जीऊं तो भाई टाइम हो रहे हैं 12:43 और हमने एटलीस्ट बहुत किलोमीटर कवर कर दिए। मेरठ में हैं फिलहाल हम। और ये देखो अपने सारे भाई को कर खड़े हैं क्योंकि प्यास लगी थी इसलिए हम रुके थे। कैसा लगा हाईवे पे? अरे भाई मजा आ गया, बहन जो तू गाड़ी चला कर। भाई आपको कैसा लगा? भाई मुझे तो फील नहीं आ रही? ठीक ठीक लगा। फील नहीं आ रही? राइड कर रहा हूँ तो मजा नहीं आ रहा। भाई मैं क्यों भाई बंदा ना मन तेरी जीटी है जीटी सिस्टम पार दे सिस्टम
हाँ